नहीं है, इधर से भी वायरिंग कभी कभी अंदर से है ना एग्जॉस्ट की हीट से जल जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमैटिक में। दोस्तों आज हमारे पास फाबिया 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन वाली कार है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है, ये गाड़ी मिसिंग कर रही है। मिसिंग तभी कर रही है जब पूरी हीट होती है ना, लगभग 5-6 किलोमीटर आप चलाते हो ना, उसके बाद ये मतलब मिसिंग करती है। तो अभी ट्रायल पे चलते हैं और आपको देखो मतलब गाड़ी जो गर्म होती है ना तभी मिसिंग करती है, ऐसे ही मिसिंग नहीं करती। अभी देखो मैं 8 किलोमीटर चलाई और अब थोड़ी थोड़ी मिसिंग करने लगी है। ये देखो पूरा एक्सीलेटर दबाया है फिर भी नहीं जा रही है, और बीच में ऐसा फुल मतलब ऐसा एक्सीलेटर लेगी और ऐसे जर्क मारेगी। अभी देखो अभी पूरे एक्सीलेटर प्रेस किया है लेकिन एक्सीलेटर छोड़ दिया है इसने। अभी देखो अभी थोड़ा स्लोप भी आ गया, तो ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो अभी सबसे पहले स्कैन करके देखते हैं क्या इशू है इसमें। तो अभी देखो अभी हम आ गए और स्कैनर लगाया हमने, और स्कैनर लगाने के बाद ये देखो फॉल्ट कोड O2 सेंसर सर्किट बैंक 1 सेंसर और हाई वोल्टेज शॉर्ट टू बैटरी पॉजिटिव। तो O2 जो सेंसर है वो हाई वोल्टेज सप्लाई कर रहा है ECU को, तो इसके लिए ये दिक्कत आ रही है मिसिंग की वगैरह। ठीक है, और ये फ्यूल लेवल क्या लो है, फ्यूल कम है, तो इसके लिए आ रहा है। तो इसका कुछ मतलब ये इशू नहीं। ये देखो ये पैसिव में आ रहा है, मतलब कभी कभी शॉर्ट सर्किट हो रहा है। जो हमारा ऑक्सीजन सेंसर है ना वो इंटरनली शॉर्ट सर्किट हो रहा है बैटरी पॉजिटिव को, तो इसके लिए पैसिव आता है। और इमीडिएट आप जब मिसिंग करती है ना तो स्कैन करके देखो कि इधर एक्टिव आता है, मतलब कभी कभी शॉर्ट सर्किट हो रहा है वो, मतलब इंटरनली प्रॉब्लम है उसका। तो अभी वो निकाल के देखते हैं हम क्या इशू है। ठीक है, तो अभी प्रॉब्लम तो हमें पता चल गया। ठीक है, तो उसके बाद जो गाड़ियां हैं बहुत सी उसमें अभी 2 ऑक्सीजन सेंसर आने लगे। तो ये देखो ये एक ऑक्सीजन सेंसर, और नीचे मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये देख पा रहे हो ये एक ऑक्सीजन सेंसर। ये ऑक्सीजन सेंसर 1 है, ये 2 है, तो प्रॉब्लम दिखा रहा है ये 1 का दिखा रहा है इसका। ठीक है, तो ये अभी खोल के देखेंगे अब कि एक्सल में क्या दिक्कत है। कभी कभी चोक हो जाता है तो भी प्रॉब्लम है। और ये क्या है, ऑक्सीजन सेंसर क्या काम करता है, ECU को सिग्नल देता है लीन मिक्सचर और रिच मिक्सचर का। तो मतलब एग्जॉस्ट में जो ऑक्सीजन निकल रहा है ना, वो ऑक्सीजन कितना निकल रहा है ये ECU को बताता है। अगर बहुत कम ऑक्सीजन निकल रहा है तो ECU को ये ज़्यादा वोल्टेज देता है। जो वोल्टेज है वो ज़्यादा ऑक्सीजन है तो 0.1 वोल्टेज आता है, ये आउटपुट देता है। और कम ऑक्सीजन है मतलब ज़्यादा पेट्रोल बर्न हो रहा है, कम ऑक्सीजन निकलेगा उससे, तो कम ऑक्सीजन निकलता है तो 0.9 वोल्ट देता है। तो ये डायरेक्ट 12 वोल्ट दे रहा है, मतलब ECU को लग रहा है कि बहुत ज़्यादा मतलब ये हो रहा है, पेट्रोल बर्न हो रहा है इंजन में। तो इसके लिए ECU क्या कर रहा है, पेट्रोल कट ऑफ कर दे रहा है पूरा, मतलब इंजेक्टर जो फायर करते हैं ना उनको कट ऑफ कर दे रहा है, क्योंकि ये ECU को लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पेट्रोल जा रहा है इसमें। तो इसके लिए ये इंजेक्टर कट ऑफ हो रहे हैं तो पिकअप जा रहा है पूरा। एक्चुअल में ऐसा कुछ है ही नहीं, ये गलत सिग्नल दे रहा है। ठीक है, तो इसके क्या है इंटरनल पार्ट होते हैं। तो इसमें एक्चुअली हीटर एक होता है, हीटर की पॉजिटिव निगेटिव वायर रहती है एक, और दूसरी एक हमारी सेंसर की एक निगेटिव रहती है और एक सिग्नल की रहती है। उसमें से आउटपुट निकलता है 0.9 वोल्ट, सॉरी 0.1 वोल्ट से लेके 0.9 वोल्ट तक। तो जो पॉजिटिव 12 वोल्ट है हीटर की, वो इंटरनल शॉर्ट होती है सिग्नल की वायर के साथ, तो डायरेक्टली 12 वोल्ट देते ही है सिग्नल। 0.9 का और 12 वोल्ट का इतना ज़्यादा डिफरेंस पड़ता है, तो ECU भी कंफ्यूज हो जाता है, पूरा पेट्रोल वगैरह कट ऑफ कर देता है। तो यही दिक्कत है इसमें। तो पहले चोक है क्या देखते हैं, क्योंकि इस कंडीशन में चोक वगैरह कुछ नहीं होता। चोक होता है तो ये प्रॉब्लम नहीं आता, ये इंटरनल शॉर्ट सर्किट होता है तभी प्रॉब्लम आता है, और ये रिपेरेबल भी नहीं रहता। तो अभी ये निकालते हैं हम और दूसरा लगा के चेक करते हैं। तो अभी गाड़ी भी ठंडी हो गई, जब खोलना है, जब गाड़ी हमारी ठंडी होती है तभी खोलना है। तो हमने वेट किया और अभी कार पूरी ठंडी हो गई है एकदम प्रॉपरली। तो अभी ये खोलना है, इसका स्पेशल टूल भी आता है। और बहुत सी बार क्या है, ये रेगुलर हमारे स्पैनर से निकल जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं रहती। ज़्यादा रेस्ट वगैरह है तो वो स्पेशल टूल की ज़रूरत रहती है। ये देखो सेंसर तो क्लीन है, ज़रा भी कार्बन वगैरह किधर भी नहीं है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो इंटरनली इसका प्रॉब्लम है, तो ये सेंसर नहीं चलेगा। दूसरा वायरिंग का होता है, लेकिन वायरिंग भी मैंने चेक किया किधर से भी कट नहीं है, इधर से भी वायरिंग कभी कभी अंदर से है ना एग्जॉस्ट की हीट से जल जाता है। तो ये भी चेक करना है। ये देखो पूरा वायरिंग एकदम ओके है, किधर भी टच नहीं है, कुछ नहीं है। और वो भी चेक किया है मैंने, ओरिजिनल जो गाड़ी का वायरिंग है वो भी किधर भी मतलब कट भी नहीं है, किधर भी टच भी नहीं है, एक दूसरे में एकदम प्रॉपर है।
तो अभी देखो ये ब्रांड न्यू जेन्युइन ऑक्सीजन सेंसर हमने मंगाया है। तो ये हमने मंगाया बुडमो से। तो बुडमो एक ऐसा ऐप है जिस ऐप की मदद से आप घर बैठे बैठे किसी भी कार का कोई भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हो। इस ऐप पे आपको कई सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप आपके कार का OEM कैटलॉग देख सकते हो, उसमें कौन सा पार्ट किधर लगा है, उसका पार्ट नंबर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, ये देख सकते हो। और आपको चाहिए तो परचेस कर सकते हो। परचेस करने के बाद मोस्टली पार्ट आपको 5 दिन के अंदर डिलीवर हो जाते हैं, और डिलीवरी हो जाने के बाद भी वो पार्ट आपको नहीं चाहिए तो 10 दिन के अंदर उसको रिटर्न करके अपना रिफंड ले सकते हो। तो ढेर सारे के स्पेयर पार्ट है वो बुडमो पे अवेलेबल हो जाते हैं। आपको OEM चाहिए, OS चाहिए, आफ्टर मार्केट चाहिए, ढेर सारे स्पेयर पार्ट बुडमो पे अवेलेबल है। तो इसकी लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, इनकी वेबसाइट भी है उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो ये सेंसर थोड़ा सा आपको अलग दिख रहा होगा, लेकिन ये फाबिया पोलो जो आती है ना उसका ये थोड़ा अपडेटेड मॉडल का है, नए मॉडल का है। तो चलता है, ऐसी कुछ बात नहीं। मैंने बुडमो पे कॉम्पिटेबिलिटी चेक की तो कॉम्पिटेबल है, तो इसीलिए हमने वो मंगाया। और ये अभी क्या कुछ नहीं, ये टाइट करना है पूरा, और इसका कपलर आता है नीचे, ये देखो ये कपलर लगा देना है। ये देखो ये कपलर लगा दिया, और अभी ये पूरा टाइट कर लेता हूँ। ठीक है, हो गया। अभी ऐसे ही पता नहीं चलेगा हमें, अभी फिर से 7-8 किलोमीटर गाड़ी चला के देखेंगे, फिर हमें पता चलेगा कि प्रॉब्लम है या नहीं है। अभी चलते हैं ट्रायल पे और आपको बताता हूँ मैं। अभी देखो लगभग 2 किलोमीटर हम आए हैं, और मैंने इधर स्कैनर कनेक्ट करके रखा है लाइव डाटा देख के, मतलब लाइव डाटा लगा के। ये देखो चैनल 31 है, उस पर बताता है हमारा इंजन इलेक्ट्रॉनिक में जो ऑक्सीजन सेंसर है दोनों, उसके वैल्यू ये देखो, ये 2 नंबर का, ये 1 नंबर का वैल्यू देखो। ऐसे वेरी होनी चाहिए, कम ज़्यादा होनी चाहिए, और 0.9 से आगे नहीं जानी चाहिए, 0 से 0.9 इसके बीच में रहनी चाहिए। ये देखो एकदम प्रॉपरली रह रही है। और पहले क्या है, ये 12 वोल्टेज पे जा रहा था। 12 वोल्ट देखो मतलब कितना ज़्यादा था, लगभग 14-15 गुना ज़्यादा था ये रेगुलर वोल्टेज से, क्योंकि इंटरनल शॉर्ट सर्किट था। तो इसके लिए ज़रा भी इंटरनल शॉर्ट सर्किट है, कुछ भी है, तो मुझे इधर देख के तुरंत पता चलेगा। तो इसके लिए मैं डायरेक्टली ट्रायल लेके, मैं मतलब लाइव डाटा लगा के ट्रायल ले रहा हूँ। ठीक है, और चला के देखते हैं, लगभग 8-10 किलोमीटर चला के देखेंगे तभी पता चलेगा। तो कार चला रहा हूँ तो पहले से बहुत ज़्यादा स्मूथ, और पिकअप में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है। पहले तो पिकअप पूरा डाउन था, मतलब पिकअप ही नहीं ले रही थी, और माइलेज भी पूरा गया था, लगभग 5-6 किलोमीटर पर लीटर माइलेज दे रही थी इस प्रॉब्लम पे। और चलाने में मज़ा भी नहीं ज़रा भी आता था, पूरा मतलब जर्क ले के मिसिंग कर के पूरा, मतलब पिकअप ख़त्म होके मतलब ऐसे चल रही थी एकदम। ठीक है, तो अभी तो मुझे लग रहा है एकदम प्रॉपरली हो गई है, क्योंकि पहले से फ़र्क तो बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है। अभी देखो लगभग 9 किलोमीटर गाड़ी चलाई हमने, और ये देखो कितना भी स्लो हो, अभी चौथा गियर है, एकदम प्रॉपरली चढ़ रही है एकदम, मतलब जो पिकअप वगैरह एकदम प्रॉपर आ गया है। तो पहले तो क्या, पहले गियर पे ही ले जानी पड़ती थी जो भी मतलब अपील्स वगैरह है उस पर। तो अभी मतलब चौथे गियर पे जा रही है, तो मतलब नॉर्मली वैसी जानी चाहिए, जैसे वैसी जा रही है एकदम, अभी प्रॉपर हो गई है। अभी मैंने चला के देखी एकदम प्रॉपरली 5वें गियर पे वगैरह, फुल स्पीड में वगैरह, और पूरी हीट भी हो गई है गाड़ी, अभी AC भी ऑन है, और एकदम प्रॉपर हो गई है। जो भी प्रॉब्लम था एकदम जो प्रॉपर इसका ही था, हमारे ऑक्सीजन सेंसर का, और वोल्ट सेंसर डालने के बाद एकदम प्रॉपरली हो गई गाड़ी एक्चुअली। अभी देखो लगभग 11 किलोमीटर की ट्रायल लेके आए हम। ये देखो ये लाइव डाटा चालू है, तो अभी इसका हम फॉल्ट कोड चेक करेंगे। ठीक है, रीड ट्रबल कोड, यहाँ पे कोड जनरेट होता था, अभी कोड वगैरह कुछ भी जनरेट नहीं हो रहा है, एकदम प्रॉपर है। ठीक है, तो यही होता है। और इसमें जो लाइव डाटा चेक करते हैं ना, तो ये देखो लाइव डाटा पहले बाकी गाड़ियों में क्या लिख के आता है, तो इसमें नहीं आता, इसमें 31 नंबर का रहता है, वो ऑक्सीजन सेंसर का रहता है। ये देखो अभी देखो इंजन भी चालू है, इंजन में ज़रा भी वाइब्रेशन नहीं, मिसिंग नहीं, कुछ भी नहीं। जैसे ट्रायल पे आया मैंने बंद भी नहीं की, पूरे हीट है गाड़ी। पहले जब हीट होती थी तभी दिक्कत देती थी, तो अभी भी पूरा हीट है गाड़ी एकदम प्रॉपरली, जो वर्किंग टेम्परेचर है उतना, फिर भी मिसिंग वगैरह नहीं है। जो हमारा प्रॉब्लम था वो 100% सॉल्व हो गया है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और आप नए हो, आपने हमारे चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही नए वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ।